अब महाराणा प्रताप की पापड़ी महाराणा प्रताप की वीरता की गली है कृपया अब आप सब पीछे की तरफ देखिए इस दृश्य में महाराणा प्रताप और सुविख्यात स्वामी भक्त घोड़े चेतक के अंतिम मिलन का है हल्दी घाटी युद्ध के बाद

ના ટિકિટ બારી એકસો ને વીસ રૂપિયા હે ટિકિટના અને ઇંગ્લિશ ગાઈડ સાથે જોતા હોય તો બસો રૂપિયા હાલો હવે અંદર એન્ટ્રી કરી આ જો હાલો ખરીદી માંથી નવરા થાય તો થાય ને બુકિંગ કરી લ્યો બુકિંગ હાલો મહારાણા પ્રતાપના કિલ્લામાં એન્ટર થઈ ગયા હવે જો જોવાનું ચાલુ થાય અહીંયા બેહવાનું ને ક્યાં બેહવાનું હે અંદર જવાનું આ એન્ટર છે એન્ટર થવાનું છે ને જોરદાર આ બધો ઇતિહાસ અહીંથી આમ અંદર જવાનું પછી ત્યાંથી બધો ઇતિહાસ દેખાડશે આ ચેતક થોડો એવા લાઈનમાં ઉભા રહી ગઈ હાલો લાઇનમાં આવ્યા જાય હા મ્યુઝિયમમાં અંદર જવાનું એન્ટ્રી સંગ્રામ જોજો દેહો ખોવાય ન જાય પકડી રાખજે હા એમ હાલો લાઈનમાં એન્ટ્રી થાય છે આ તારું ઉતરે નહીં એટલે ચાલો લપસ થવાનું થઈ ગયું ચાલો

अंबिकापुर क्षेत्र में स्थित महाराणा प्रताप संग्रहालय में आप सभी का हार्दिक स्वागत हमारे देश में ते, ते देश ते देश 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 ये युद्ध केवल एक दिन का था जो मेवाड़ के राजा महाराणा प्रताप एवं मुगल अकबर की सेना के मध्य हुआ था इस युद्ध में अकबर स्वयं नहीं आए थे उन्होंने आमिर जयपुर के राजा मानसिंह को अपना सेनापति बनाकर भेजा था हल्दी घाटी का युद्ध पांच किलोमीटर लंबे और 200 मीटर चौड़े क्षेत्र में हुआ कुल अठारह हजार सैनिक मारे गए जब ये युद्ध समाप्त हुआ तो वहां पर मानसूनी बरसात हुई और वहां पर कटी हुई लाशें और खून ने पानी में मिलकर एक तलाई का रूप ले लिया इतिहासकारों ने इस तलाई को रक्त तलाई का नाम दिया इस युद्ध में ग्वालियर का एक पूरा राज परिवार जिसमें राजा राम शाह तमर और उनके दोनों पुत्र थे शहीद हो गया। महाराणा तो प्रताप बाल्यकाल में शस्त्र शिक्षा प्राप्त करते हैं तो शस्त्र शिक्षा नजर

આ મહારાણા મ્યુઝિયમ માં જાય અંદર હું હું અમદાવાદ દેખાડવાનું તમને તો શરીર જ એવડું હતું महाराणा प्रताप मुगलों से लोहा लेने की तैयारी में जी जान से जुट गए 18 जून पंद्रह की सुबह हल्दी घाटी और खमनौर के मध्य एक मैदान में ऐतिहासिक युद्ध हुआ युद्ध का घटनाक्रम अचानक उस समय बदल गया जब प्रताप ने अपने घोड़े चेतक को एड़ लगाकर मानसिंह के हाथी पर चढ़ा दिया और उस पर भाले से भरपूर वार किया मानसिंह हाथी में दुबक गया हाथी से उतरते समय चेतक की एक टांग कट गई इस स्थिति को भांपकर महाराणा प्रताप के हमशक्ल सेनापति झाला ने महाराणा प्रताप से आज्ञा लेकर उनका राज मुकुट धारण किया और पत्तों पर भोजन करने का प्रण लिया जिसे उन्होंने जीवन भर निभाया महाराणा प्रताप ने अपना सैन्य बल बढ़ाकर सर्वप्रथम अरावली पर्वत की घाटियों में बसे दिलेर पर चढ़ाई कर विजय प्राप्त की महाराणा प्रताप स्वतंत्रता की वेदी पर एक ऐसा अंगारा था जो आत्मसम्मान व देश गौरव के लिए दिन रात जलता रहा धड़कता रहा और अंत में बुझकर भी उसने देश में ऐसा लौह भर दिया जिसकी प्रखर किरणों ने भारत माता को गुलामी की जंजीरों से मुक्त कराने के लिए सदा प्रेरित किया દેખાડશે કઈ રીતના યુદ્ધ થયું એ આખું હલ્દી આગળ જોયું આખે આપણે હિસ્ટ્રી મહારાણા પ્રતાપની હવે હવે અહીંયા ચાલુ થાય अपनी प्रतिज्ञा का पालन करने के लिए वनवासी जीवन व्यतीत करने लगे उनके पास पर्याप्त संपत्ति नहीं थी तो उनके वित्त मंत्री भामाशाह ने अपनी सारी सुख सुविधा को छोड़कर अपने राजा को स्वयं का धन 25 लाख रुपए व राजकोष में बीस हजार अशरिया देश के लिए अर्पित की जिससे महाराणा प्रताप ने 12 वर्षों तक अपनी सेना को संगठित किया सैन्य शक्ति को बढ़ाया और मेवाड़ मातृभूमि को आजाद करवाया इस किले का प्राचीन नाम मच्छेंद्रगढ़ है इस किले का निर्माण महाराणा कुंभा ने करवाया था इस किले के अंदर 9 मई 1540 की में महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था इस किले किस किले की तलहटीओं में महाराणा प्रताप ने अपने गुरु से शिक्षा प्राप्त की थी ये किला बारह वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है इस किले गढ़ में तीन मुख्य बड़े जौहर हुए थे प्रथम जौहर 1330 सौ ईस्वी में रानी पद्मी ने 16,000 स्त्रियों ईरानों के साथ जौहर किया था सिर्फ अल्लाहन जी के कारण दूसरा जौहर 1535 सौ ईस्वी में गुजरात के शासक बहादुर शाह के आक्रमण के कारण रानी कर्मावती ने के साथ किया और वीरांगना पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी में जब अकबर ने चित्तौड़गढ़ पर आक्रमण किया उसी समय रानी धूल कुमरी गुण ने सात हजार वीरांगनाओं के साथ जौहर किया फिर भी अकबर का मन नहीं भरा और अंत में हजारों आम लोगों का कत्ल आम करवाकर उन्हें मौत के घाट उतारा गया। तो, एंट्री गए आया कुछ जिन्दे। अलविदा यहाँ हूँ देखा टें दे हूँ जानवाजे हुए जुइले। आज आगे आज आगे आज आगे आलो। अक्षर अक्षर को शत्रुओं से मुक्त नहीं करा लेता तब तक, तक न तो मैं महलों में रहूंगा न किसी धातु के पात्र में भोजन करूंगा न किसी गद्दी के बिछाने पर सोऊंगा पत्ते ही भोजन के पात्र होंगे जमीन ही बिछाना होगा इस प्रतिज्ञा का पालन उन्होंने 21 वर्षों तक जंगलों में रहकर किया प्रताप और सुविख्यात स्वामी भक्त घोड़े चेतक के अंतिम मिलन का है हल्दी घाटी युद्ध के बाद चेतक घोड़े ने 22 फीट के एक बरसाती नाले को पार किया ये उसी समय का दृश्य है पास में खड़े महाराणा प्रताप के छोटे भाई शक्ति सिंह हैं, जो पहले मुगल सेना में थे बाद में वो महाराणा प्रताप की तरफ आए माफी मांगी और अपना घोड़ा महाराणा प्रताप को दिया ये देखते हुए सभी अतिथि आगे की तरफ चलेपति अलग अलग क्षेत्र ऐसी आये आगे आपको दस किलोमीटर क्षेत्र में देसी गुलाब की खेती होती है चैत्र महीने में मार्च से अप्रैल के अंदर फूल आता पिंक कलर का केवल साल में एक बार फूल आता है वो हल्दी घाटी में चैत्री गुलाब के नाम से प्रसिद्ध है आप ये प्लांट देख रहे हैं इस पात्र के अंदर दस हजार गुलाब के फूल और 20 लीटर पानी मिलाते फिर नीचे आग जलाते आग से टैंक के अंदर भाप स्टीम बनती है जो इस बांस की नली की सहायता से पीछे कोपर से पात्र में इकट्ठा होता है उससे हमारे यहाँ गुलाब जल गुलकंद, शरबत तैयार होता है गुलाब जल आँखों में मेकअप में मिठाई में, में काम आता है दूसरा आता है गुलकंद गुलाब की ताजा पत्ती और मिश्री को कूट के सूर्य की रोशनी में तैयार करते फुलकन गैस काब्ज एसिडिटी और पाइल्स में काम आता है एक होता है डायबिटीज वालों के लिए जामुन गुटली अर्क आप आगे बढ़ेंगे सैंपल टेस्ट फ्री है टेस्ट के लिए आगे बढ़िए हल्दी का फेमस महाराणा प्रताप ना म्यूजियम वाकई हिस्ट्री एपिसोड पूरा अब फोटो सेशन चालू जो अब क्या नवरा था दिए अब बहुत दूर फोटो सेशन है Chào mừng quý vị với mày. phim Vô Tình Chúng tôi là làm bộ phim cho હાલો જ આમથી મહાદેવના દર્શન કરીને હવે જાય છી જોવા બંદર બંદર પ્રણામ મંકીભાઈ ને જય શ્રી રામ જય શ્રી રામ આ જો મને મેલીન ભાઈગા ભાઈક થયા છે જો ભાગે જો ભાગે જો ભાગે આ આવી ગયું મ્યુઝિયમનું આખું વ્યુ બધું આ છે આખું જોયું લે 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 ઉતારવા દો ફોટા પડીને આડો આવું ને તો એ હરી કરે આડો આવી એમ આવા બધા તો શોખીન આ જો આ સંગ્રામ મગર સંગ્રામ મગર માથે બેન પાડ લે ફોટો હાલ જોયું ચલ એમ હાલ નહીં ચાલ હા ચલ કીધું ત્યાં તો એમાં હાલવા માંડ્યા ભાઈ શેરડીનો રસ નીકળ્યો જો ઓરિજિનલ કા જ્યુસ હે ટ્રેનિંગ વાળા જોઈ જો

ને શેરડી નો રસ પી લીધો હવે આવી ગયો એક્ઝિટ ગેટ ને હવે નીકળી બારે સંગ્રામ જવાનું હે તો પૂરું હાલો ઓહો હાલો હવે હલ્દી ગાંઠી થી કરી પ્રસ્થાન મહારાણા પ્રતાપ નું મ્યુઝિયમ ને બધું જોઈ લીધું I really didn't do it. I really I ran away with my life, never back again. It's kind of funny that the moment we passed